हमको होम्योपैथिक और आयुर्वेद पर रुख करना चाहिए, जब अगर अंग्रेजी दवाइयों में इस तरह की मिलावट को रखी है, बच्चों की जान जा रही है। तो देखिए, सवाल अंग्रेजी दवाइयाँ या होम्योपैथिक या आयुर्वेदिक का नहीं है, सवाल एक ही है, क्वालिटी कंट्रोल, स्ट्रिंजेंट। अगर आपके पास में किसी भी चीज़ में, चाहे आप मिलावट किसी भी चीज़ में हो सकती है, दवाओं में हो सकती है, आपके सिंपल पानी में मिलावट भी मिलावट होगी, किसी भी चीज में मिलावट होगी, तो उसके बाद हमारे पास आपका एक दरवाजा होता है। सुनिए ना सर, अगर किसी और चीज में मिलावट होगी तो हमारे पास आपका एक दरवाजा होता है कि उस मिलावट से बीमार होने के बाद हम आपके दर पर आएंगे, आप जो दवाई देंगे उससे स्वस्थ हो जाएंगे। लेकिन अगर उसी चीज में मिलावट हो जाएगी तो फिर ऑप्शन कुछ नहीं बचता है। जो छिंदवाड़ा में 9 बच्चों के साथ हुआ वही जीवन भर होता रहेगा लोगों के साथ। बिल्कुल, क्वालिटी कंट्रोल सिर्फ ऐसे नहीं है कि आहार क्वालिटी, सभी चीज़ों में क्वालिटी कंट्रोल की आवश्यकता है। क्वालिटी कंट्रोल के बगैर में आप किसी भी अच्छी चीज़ की कल्पना ही नहीं कर सकते। और क्वालिटी कंट्रोल होता ही इसीलिए है ताकि आपको सुरक्षित सभी सारी चीज़ें जो आप चाहते हैं वो आपको सुरक्षित तरीके से और तय मानकों के अनुसार मिले। और जहाँ भी क्वालिटी कंट्रोल में लैप्स हुआ है, जहाँ भी क्वालिटी कंट्रोल जिन्होंने नहीं किया है, तो जो जिम्मेदार हैं क्वालिटी कंट्रोल के लिए, उनको बख्शा नहीं जाना चाहिए, मेरा ये मानना है। सर, मैं खुलकर एक सवाल पूछ रहा हूं, क्या प्राइवेट जो डॉक्टर प्रैक्टिस करते हैं उन पर कंपनियों का कोई प्रेशर होता है, कोई दबाव होता है कि साहब ये दवाइयां लिख दीजिए? देखिए, मैं प्राइवेट या गवर्नमेंट में किसी हिसाब से मैं कमेंट नहीं कहूँगा कि किसके ऊपर क्या प्रेशर रहता है। मैं सिर्फ एक बात कहना चाहूँगा, जो भी डॉक्टर होता है, जो भी जिसने अपना मरीज ठीक करना होता है, ये कॉमन सेंस की बात है। कोई भी डॉक्टर अपने मरीज को ऐसी कोई, क्योंकि हर जो मरीज होता है वो रिटर्निंग कस्टमर होता है। ये किसी भी डॉक्टर के, अगर कोई प्राइवेट प्रैक्टिशनर है चाहे गवर्नमेंट वाला है डॉक्टर, उसके लिए बिल्कुल नुकसानदायक है कि वो अच्छी क्वालिटी की दवाई प्रिस्क्राइब नहीं करे, तो उसका अगले दिन से नुकसान होने लगेगा। इसलिए हर कोई जो डॉक्टर चाहता है वो चाहता है कि मेरा मरीज जल्दी ठीक हो ताकि वापस दोबारा से आए। नहीं तो जल्दी ठीक होने की वजह से ये तो नहीं है ना कि हम उसको कुछ इस तरह की चीजें दे देंगे जो उसके जीवन के लिए खतरा साबित हो जाए। मैं लौटूंगा आप लोगों के पास। आप डॉक्टर शिशु रोग विशेषज्ञ हमारे साथ जुड़ चुके हैं राकेश मिश्रा जी। बहुत बहुत स्वागत राकेश सर आपका। कैसे देखा जाए और इसमें लापरवाही आप किसकी मानते हैं छिंदवाड़ा में जो 9 बच्चों की जान चली गई? मैंने जो जानकारी ली है अपने साथ के डॉक्टरों से वहाँ पे छिंदवाड़ा ज़िले में भी, ये करीब 15-20 दिन से ये बच्चे बीमार थे करीब करीब, और जैसे हर जगह निमोनिया फैला हुआ है वैसा वहाँ पे भी है मौसम के कारण। और इन बच्चों का इलाज ये लोग अपने आप, इनके पेरेंट्स कर रहे थे इन बच्चों का इलाज अपने आप, दवाई की दुकान से दवा ले लेके। एक पर्टिकुलर टाइप का कफ सिरप इनके बच्चों के घर पे मिला है, जो मुझे जो समझ में आ रहा है ये खुद मेडिकल स्टोर से लेने की एक टेंडेंसी पेरेंट्स के अंदर है। एक क्वालिफाइड डॉक्टर कभी भी कोई ऐसी दवा प्रिस्क्राइब नहीं कर सकता। यूजुअली हम लोग अच्छी कंपनियों की अच्छी दवाइयां ही प्रिस्क्राइब करते हैं। मैं माफी के साथ आपको इसमें मेरी जो समझ में आ रहा है, मेरे सहयोगी अभी भी छिंदवाड़ा में उसी मेडिकल स्टोर पर मौजूद है जहां से ये दवा खरीदी गई, और वो डॉक्टर भी वहीं पर मौजूद है जिन्होंने ये दवा प्रिस्क्राइब की, जिन्होंने पर्चे पर लिख करके दी। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि ऐसा नहीं है कि तो हाँ ठीक है, एक ये टेंडेंसी होती है भारतीयों में कि अगर थोड़ा बहुत बुखार गए, सर्दी गए तो मेडिकल पर जाकर और दवा ले ली जाती है। लेकिन स्पेशली छिंदवाड़ा वाले इस केस में जो हमने अभी तक स्टडी की है, जो हमारे सहयोगी ने वहां पर रिपोर्ट की है, उसमें यह बताया गया है, जो टीम पहुंची है वो डॉक्टर से भी पूछताछ कर रही है और उस मेडिकल स्टोर पर बैठकर वो पूरी दवाइयों के सैंपलिंग भी कर रही है। तो मैं थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूंगा कि इस केस में ये चीज नहीं है। हाँ, होती है भारत में, ये मैं मानता हूं। जी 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 जी। तो 4 साल के नीचे मोटे तौर पे मैं आपको बताऊंगा, WHO ने ज़्यादातर कफ सिरप्स बैन कर रखे हैं। मैं कह रहा हूँ अच्छी कंपनियों के भी कफ सिरप की अगर हम बात करें तो भी डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन कंटेंट वाली दवाइयाँ सारी बैंड हैं 4 साल के नीचे। ऑल्दो 90% पर्चों पे वो दवा आपको मिल जाएंगी, मैं जनरली स्पीकिंग बोल रहा हूँ। तो लेकिन इसमें किडनी फेल होने की संभावना कम होती है। इसमें बच्चे बेहोश हो सकते हैं, कोमा में जा सकते हैं। मैंने खुद ऐसे बच्चों को ट्रीट किया, वेंटिलेटर तक की आवश्यकता पड़ जाती है। तो शुरुआत तो वहीं से है ना सर? मोस्ट प्रोबेबली शुरुआत तो वहीं से है। किडनी फेलियर हुआ है। छोटे से बच्चे का बेहोश होना भी छोटी बात नहीं है ना सर। अगर बच्चा बेहोश हो जाएगा तो वो पूरा परिवार मरने के कगार पर आ जाएगा कि उसके बच्चे को अचानक से क्या हो गया दवा लेते से।
4 साल के नीचे डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन पे बैन है, बट इसमें किडनी फेल्योर का जो इम्प्लीकेशन है वो शायद डायथिलीन ग्लाइकोल उन दवाइयों में सेंट्रल एजेंसीज को मिला है, जो मैं किसी न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था, जिस कारण रीनल फेल्योर हो सकता है।